वो मरीज जो 2 दिन पहले खून की उल्टी से बेहाल था, आज मुस्कुराते हुए डिस्चार्ज हो गया और हमें खुशी है कि हम उसके काम आ पाए। एक डॉक्टर होने के नाते ये वो एहसास है जो किसी और प्रोफेशन में नहीं मिलता, वो खुशी जो किसी की मदद करके किसी की जिंदगी बचाकर मिलती है। बाबा जी 2 दिन पहले इमरजेंसी में एडमिट हुए खून की उल्टी के साथ। हमने तुरंत सीटी एंजियो करवाया, जिससे बहुत सारी खून की खराब नसें मिली। हमने तुरंत उनको ओटी में लेके उनकी खराब खून की नस के अंदर पहुंच गए और वहां पर दवा डालनी शुरू करी और धीरे धीरे हमने सारी की सारी खराब नसों को बंद कर दिया। और आज जब बाबा जी मुस्कुराते हुए डिस्चार्ज हुए तो हमारा यकीन ऊपर वाले पे और भी बढ़ गया।